ଆପଣ ମାନେ ଜାଣିଥିବେ ଯେ ଆଜିକାଲି ଯାହା ପରିସ୍ଥିତି ହେଲାଣି, ଅନ୍ତଃସ୍ରାବୀ ରୋଗ ଯେପରିକି ମଧୁମେହ ରୋଗ, ଥାଇରଏଡ଼୍ ରୋଗ, ଏଇ ଟାଇପ୍ର ରୋଗ ବହୁଳ ଭାବରେ ବୃଦ୍ଧି ପାଉଛି। କିଛି ଦିନ ତଳେ ଆମେରିକୀୟ ଗବେଷଣା ପତ୍ରିକା ଲାନ୍ସେଟ୍ରେ ଏକ ଆର୍ଟିକଲ ବାହାରିଥିଲା, ଯେଉଁଥିରେ ଲେଖା ହୋଇଥିଲା ଯେ ଭାରତରେ ଡାଇବେଟିସ୍ ଆଉ ତା'ର ପୂର୍ବାବସ୍ଥା ଯେଉଁଟାକୁ ପ୍ରି ଡାଇବେଟିସ୍ କହନ୍ତି, ଏ ଦୁଇଟା ଯାକ ମିଶିକରି ପ୍ରାୟ 25 ଲକ୍ଷ ଲୋକଙ୍କୁ ଡାଇବେଟିସ୍ ରୋଗ ହୋଇସାରିଲାଣି। ଆମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛେ ଯେ ବାସ୍ତବିକ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଏ ସଂଖ୍ୟା ବହୁତ ଅଧିକ, କିନ୍ତୁ ସେମିତି ଅନ୍ୟ ଅନ୍ତଃସ୍ରାବୀ ରୋଗ ସବୁ ଯେମିତି ଥାଇରଏଡ଼୍, ଆଡ୍ରିନାଲ, ଗୋନାଡ଼ାଲ ଯେଉଁ ରୋଗ ସବୁ ଅଛି, ସେ ରୋଗ ବି ବହୁତ ସଂଖ୍ୟାରେ ଦେଖାଯାଉଛି। ଏଇ ପରିପ୍ରେକ୍ଷୀରେ ଏ ବିଷୟରେ ବହୁତ ଗବେଷଣାର ଆବଶ୍ୟକତା ରହୁଛି ଏବଂ ଏତେ ସଂଖ୍ୟକ ଡାକ୍ତର ତ ଆମ ପାଖରେ ନାହାନ୍ତି ଏତେ ସଂଖ୍ୟକ ରୋଗୀକୁ ଚିକିତ୍ସା କରିବା ପାଇଁ। ତେଣୁ ସାଧାରଣ ଡାକ୍ତର ଯେଉଁମାନେ ସବୁ MBBS ଡାକ୍ତର କିମ୍ବା ମେଡ଼ିସିନ୍, ପେଡ଼ିଆଟ୍ରିକ୍ସ, ଗାଇନିକ୍, ଅର୍ଥୋପେଡ଼ିକ୍ସ, ସେମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଏ ରୋଗକୁ ଚିକିତ୍ସା କରିବା ପାଇଁ ଆଗେଇ ଆସିବାକୁ ହେବ। ତ ସେହି ପରିପ୍ରେକ୍ଷୀରେ ଏହି କନଫରେନ୍ସର ଆବଶ୍ୟକତା ବହୁତ ବେଶୀ। ପ୍ରତିବର୍ଷ ଆମେ ଏହି କନଫରେନ୍ସ ଏଣ୍ଡୋକ୍ରାଇନ୍ ସୋସାଇଟି ତରଫରୁ କରୁ ଏବଂ ଏହା ଏକ ଅତି ପ୍ରତୀକ୍ଷିତ କନଫରେନ୍ସ, ଯେଉଁ ସବୁ ଜ୍ଞାନ ଗବେଷଣାରୁ ଆସୁଛି ସେହି ଜ୍ଞାନ ଡାକ୍ତରମାନଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିବା ଏହାର ଲକ୍ଷ୍ୟ। ସେହି ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ଏହି ବର୍ଷର କନଫରେନ୍ସ ଆସନ୍ତା 27, 28, 29 ତାରିଖ ମେ ଫେୟାର ହୋଟେଲରେ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେବ। ଏ ବିଷୟରେ ଅଧିକା କହିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଆମର ଅର୍ଗାନାଇଜିଂ ସେକ୍ରେଟାରୀ ଡକ୍ଟର ଦେବାରଚନ୍ଦ ଜେନାଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି। ଡକ୍ଟର ଜେନା, ଏଣ୍ଡୋକ୍ରାଇନ୍ ସୋସାଇଟି ଓଡ଼ିଶାର 30ରୁ ଅଧିକ ଏଣ୍ଡୋକ୍ରାଇନୋଲୋଜିଷ୍ଟଙ୍କୁ ନେଇକି ଏ ସୋସାଇଟି ଗଠିତ ଏବଂ ପ୍ରତିବର୍ଷ ଆମର କନଫରେନ୍ସ ହୁଏ। ଏ ଯେଉଁ କନଫରେନ୍ସରେ ଆମେ ସାଧାରଣ ରୋଗ ଯେଉଁଟା ଆଜିକାଲି ଆପଣମାନେ ଅନୁମାନ କରୁଥିବେ ଡାଇବେଟିସ୍, ଥାଇରଏଡ଼୍ ରୋଗର ସଂଖ୍ୟା ବହୁତ ବଢ଼ି ଚାଲିଛି। ଯଦି ଭାରତରେ ଦେଖିବା ଡାଇବେଟିସ୍ର ଗୋଟେ କ୍ୟାପିଟାଲ ହୋଇସାରିଲାଣି ଏବଂ ପ୍ରତି 13 ଜଣରେ ଜଣକୁ ଡାଇବେଟିସ୍ ରୋଗ ଆଫେକ୍ଟ କରୁଛି ଏବଂ ପ୍ରତି 50 ଜଣରେ ଜଣକୁ ଥାଇରଏଡ଼୍ ରୋଗ ମଧ୍ୟ ଆଫେକ୍ଟ କରିବାର ଚାନ୍ସ ରହୁଛି। ତେଣୁ ହ୍ୟୁଜ୍ ନମ୍ବରରେ ରୋଗୀ ସଂଖ୍ୟା ଅଛି ଏବଂ ସେତିକି ସଂଖ୍ୟକ ଲୋକ ମଧ୍ୟ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ରୋଗ ବି ଧରାପଡ଼ିନି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ, ସେମାନେ ଲୁଚା ଛପାରେ ରହିଯାଇଛନ୍ତି, ଯେଉଁଟାକି ପରୀକ୍ଷା କଲେ ଜଣାପଡ଼ିବ ଯେମିତି ସାର୍ କହିଲେ। ତେଣୁ ଏତିକି ସଂଖ୍ୟକ ଏଣ୍ଡୋକ୍ରାଇନୋଲୋଜିଷ୍ଟ ଏତେ ଗୁଡ଼ାଏ ରୋଗକୁ ମ୍ୟାନେଜ୍ କରିବା କଷ୍ଟ, ଏ ରୋଗରେ ବହୁତ କମ୍ପ୍ଲିକେସନ୍ ଥାଏ, ଲାଇଫ୍ ଷ୍ଟାଇଲର ରୋଗ। ତେଣୁ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସ୍ ଏଜୁକେସନ୍ ଡାକ୍ତରମାନଙ୍କୁ ଦରକାର। ଯେଉଁ ଡାକ୍ତରମାନେ ପେରିଫେରିରେ ରହିଗଲେ ସେମାନେ କ'ଣ ରିସେଣ୍ଟଲି ସବୁ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେଉଛି, କ'ଣ ନୂଆ ମେଡ଼ିସିନ୍ ବାହାରୁଛି, କ'ଣ ନୂଆ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ରିସର୍ଚ୍ଚ ହେଉଛି, ସେମାନେ ଜାଣିପାରୁନାହାନ୍ତି। ତେଣୁ ଆମର ଗୋଟେ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ରହୁଛି ପେରିଫେରାଲ ଡକ୍ଟର୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଆମର ଯେତେକ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କର ଯେଉଁ ଟୋଟାଲ ଆମର ଦେଶ ଭିତରୁ 30ରୁ 35 ଜଣ ବିଶିଷ୍ଟ ପ୍ରଫେସର ସବୁ ଏଇ କନଫରେନ୍ସରେ ଯୋଗ ଦେବେ। ସେମାନେ ନିଜ ନିଜର ବକ୍ତବ୍ୟ ରଖିବେ, ନୂଆ ନୂଆ ଜିନିଷ ରଖିବେ, କ'ଣ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେଉଛି, ଏବଂ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟମାନେ ମଧ୍ୟ ସେମାନଙ୍କର ପୋଷ୍ଟର, ସେମାନଙ୍କର ରିସର୍ଚ୍ଚ ୱାର୍କ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍ କରିବାକୁ ସୁବିଧା ପାଇବେ, ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ପ୍ରାଇଜ୍ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଅଛି। ତେଣୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଯେଉଁ ଡାକ୍ତରମାନେ ଏଥିରୁ ବଞ୍ଚିତ ହେଉଥିଲେ ସେମାନେ ଜାଣିବେ ନୂଆ ଜିନିଷ, ନୂଆ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ବିଷୟରେ ଜାଣିବେ ଏବଂ ସେଇଟାକୁ ଯାଇକି ପେରିଫେରାଲ ପେସେଣ୍ଟମାନଙ୍କୁ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ, ଫଳରେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ସେବା କ୍ଷେତ୍ରରେ ଆମେ ଉନ୍ନତି କରିବା, ଆମେ ସେଇଟାକୁ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବା। ଯେମିତିକି ସାଧାରଣ ଜିନିଷ ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ, ଘରେ ନିଶ୍ଚିତ ଇନ୍ସୁଲିନ୍ ନେଉଥିବେ, ସେ ଯଦି ଠିକ୍ ଟେକ୍ନିକ୍ରେ ଇନ୍ସୁଲିନ୍ଟା ନେବେ କିମ୍ବା ଥାଇରଏଡ଼୍ ବଟିକା ଖାଉଥିବେ ତା ସହିତ କ'ଣ ଗୋଟେ ବଟିକା ଖାଇଦେଉଥିବେ, ଗ୍ୟାସ୍ ବଟିକା କି ଅଲଗା ଖାଦ୍ୟ ଚା ପିଇ ଦେଉଥିବେ, ବହୁତ
छोटिया छोटिया जिनस जोड़ा अच्छी डाक्तर मान कम्युनिकेट कले से पेसेंट मान ट्रांसमिट करेंगे पेसेंट मैंने तो गाँ गए समस्ते आटेड कर पारना मेडिकल कलेज तेणु ये जिनसटा आम जो हजार रु 1200 पेरीफेराल डक्टर सब आसवे एवं स्टूडेंट मैंने आसवे निश्चित मानने से मैंने ये विषय जाणिले आम पेसेंट मैंने अल्टीमेटली बेनिफिट पाइबे तेणु ये कन्फरेन्स को आपण मान समस्त सहयोग रे निश्चित भाव में सक्सेसफुल हो पार आपण सब मीडिया बंधु को आम तरफ आभार व्यक्त करें आसिले आई प्रेस मीट रे योगदान देले आपण मैंने अलरेडी प्रोफेसर एस आर पटनायक आ डॉक्टर देवारचंद जेनाठू शुणी कि यही वर्ष आम ओडिशा एंडोक्राइन सोसाइटी रो 11वां एनुअल कॉन्फ्रेंस करवाक जाऊँ मु डॉक्टर स्वयंसिद्ध मंगराज मु वर्तमान सम हॉस्पिटल रे एंडोक्राइन डिपार्टमेंट रे प्रोफेसर भाव में कार्यरत अच्छी यही कॉन्फ्रेंस रो ऑर्गेनाइज साइंटिफिक चेयरमैन भाव में वर्तमान कार्य करुच्छे उभय लास्ट गत किछि वर्ष होगा 1200 रु 1500 रु अधिक डाक्तर जो माने ओडिशा रो सब कोण रे कार्यरत अछंती बोथ पब्लिक सेक्टर एंड प्राइवेट सेक्टर रे ता छोड़ा आमे एही वर्ष 50 रु ऊर्ध सीनियर फिजिशियन गवेषक आउ साइंटिस्ट मानकु एही कॉन्फ्रेंस रे निमंत्रण देइचु से माने एठी आसी तांकर निजर वक्तव्य प्रकाश करिवे तांकर गवेषणा प्रकाश करिवे आउ एही मंच माध्यम रु आम ओडिशा रे प्रैक्टिस करथुबा डाक्टर भाई बोणी माने डेफिनेटली उपकृत हेबे सेइथरे अल्टीमेटली रोगी चिकित्साटा आमर स्टेट पे बहुत परिमाण रे हेल्पफुल हबो आपण मानकु सार माने ऑलरेडी जणैथिबे डायबिटीज ओबेसिटी मेदबहुलता थायरॉइड पीसीओएस एही हार्मोन जनित रोगर व्यापकता वर्तमान बहु परिमाण रे भारत रे अधिका एक आकलन हिसाब रे एनएफएचएस सर्वे जोटा कि निजे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करे तार डाटा कहुची जे 4.5 कोटी रु ऊर्ध महिला आउ 2.5 कोटी रु ऊर्ध पुरुष वर्तमान भारत में मेद बहुलतार शिकार ता छड़ा शिशु बयस युव बयस मेद बहुलता हेले यार शरीर और समाज उपर व्यापक प्रभाव पड़े तांकर शरीर छड़ा तांकर आय तांकर लाइफस्टाइल यही सब जिनस गुड़ा डेफिनेटली रोग से आक्रांत हेले आगको चलिकी खराब आड़क गति कर आम कॉन्फ्रेंस माध्यम जो हार्मोन डिजॉर्डर जमीती कि एड्रिनल पिट्यूटरी ग्रंथी गोनाड पाराथायरॉइड यही रोग आम समाज में बहु परिमाण देखा जाऊँगी किंतु आम चिकित्सक आउ रोगी याठ वंचित रोचार सठिक चिकित्सा कहीं चिन्हट हो पार तो यही कॉन्फ्रेंस माध्यम जदि एंडोक्राइन डिजीज या हार्मोनल डिजीज मानर व्यवस्था विषय तांकर चिन्ह कौन तांकु केमिति आमे ठीक मात्रे आकलन करिपारिबा तार चिकित्सा कौटि मिलुची आउ एही कथा आमे जणियाकु चाहू जुजरे वर्तमान ओडिशा रे बहुत गुड़ा भलो एंडोक्राइन डिपार्टमेंट बोथ गवर्नमेंट सेक्टर आउ प्राइवेट सेक्टर अवेलेबल अछि जोटि कि सेमाने आसिकी तांकर चिकित्साटा प्राप्त करिपारिबे जोंथि पें कि किछि वर्ष आगरु तांकु होय त ओडिशा बाहर को जिबाकु पडतला सो एही कॉन्फ्रेंस माध्यम रे आमो डाक्टर बंधु उपकृत हेबे युव डाक्तर मैंने उपकृत हे कहीं गवेषणा आईटी मैंने प्रकाश करेंगे सीनियर क्लिनिशियन आउ रिसर्चर मान विषय शुणे आउ अल्टीमेटली आम एंटायर स्टेट रे दूर दूर थिबा डाक्तर बंधु जोटी से चिकित्सा दौरान रोगी चिकित्सा डेफिनेटली इम्प्रूव कर सो दैट इज आवर मेन एम टू इम्प्रूव हेल्थ केयर अक्रॉस द स्टेट एंड आई वेलकम ऑल ऑफ यू टू काइंडली जॉइन अस आपण मैंने आसतु आउ न्यूजटा को आम समाज में डिसेमिनेट करूँ सो दैट मोर पीपल बेसी लोक या विषय जाणिकी ठीक चिकित्सा अवेलेबिलिटी नहीं पारे आम अनेक वर्ष धरी ये कॉन्फ्रेंस करसु ये कॉन्फ्रेंस रा मेन उद्देश्य है जे ज्ञान अन्न मानक विकिरण करवा जमी साधारण फिजिशियंस से मैंने एंडोक्राइनोलॉजी विषय अधिका ज्ञान आहरण कर कॉन्फ्रेंस मूल उद्देश्य है से मानक डाक रिसेंट आडभांसेस कौन हो कौन ट्रीटमेंट चेंज होती जनइबा एवं ये कॉन्फ्रेंस आउ गोटे मूल उद्देश्य हूँ आमर डीएम स्टूडेंट मानक एक्सपोज करवा टू दि कॉन्फ्रेंस आउ गोटे उद्देश्य हूँ जे रिसेंट आडभांसेस कौन सब बाहर प्रति चिकित्सा क्षेत्र में यह सब विशद भाव में डिस्कसन करवा जहाँ प्रोफेसर एस आर पटनायक डॉक्टर देवाचंद जेना एवं स्वयंसिद्ध मंगराज कहले ए कॉन्फ्रेंस रो मूल उद्देश्य हूँ
to dissipate the recent advances among the students, among the doctors, and discuss among the endocrinologists all over the country. Professor Dr. Abhay Kumar Sahu, amra Apollo Hospital le endocrinologist bhabare kaam kare. Jemiti bhabare amra somoro bondhu mane samaste kahi sarileni je eta hala amra endocrine society ra 11th annual conference. Sabu barsha ame conference re apan mane janithibe je e conference re around 1200 ru 1400 delegate join karanti. सबु वर्ष पर एथर डॉक्टर स्वयंचंद मंगराज जमी कहले आम 50 रु अधिक नेशनल फैकल्टीज एंड सीनियर कंसल्टेंट्स को डकोचु से रिसर्च विषय जानापी गोटे जिनस मुझे एक्सट्रा कहवाक चाहे जे ए कन्फरेन्स समस्ते कहीं भल पाते आसपाई ना ये कन्फरेन्स आम जी आम रिसर्च जानवा सहित आम आम मेडिकल स्टूडेंट मानक बहुत एक्सपोजर दे जो थी से फ्री पेपर प्रेजेंट करती से निजे निजे कौन कौन नुआ नुआ गवेषणा करते नुआ पेपर कर थेसिस प्रेजेंट करती ता सहित आम मैंने मेडिकल क्विज भी रखू जो थे आम मेडिकल स्टूडेंट मैंने सब क्विज्रे पार्टिसिपेट करती जो थी से ज्ञान आहरण हुए गोटे बड़ जिनस जब देखा जो डायबिटीज थायरएड सब एंडोक्राइन जिनस डेफिनेटली बहुत जोर ग्रो कर बट यंग पिलामनकर टाइप टू डायबिटीज है आजिकाली सबुठ बड़ गोटे इम्पोर्टेंट जिनस बहुत डिस्कसन जिनस कारण आम मैंने आगुरु कहते कौन ना टाइप वन डायबिटीज होता छोट छुआ टाइप टू डायबिटीज होता बड़ लोक बट एबे देखा टाइप टू डायबिटीज यंग पिला स्कूल पिला बहुत मात्रा रोचे तार असुविधा कौन जो मानक यंग टाइप टू डायबिटीज होकर बहुत जदि कम्प्लिकेसन हो आठ दस वर्ष भितर आखि किडनी हार्ट उपर प्रेसर पड़ो आखि किडनी हार्ट खराब हो जोटा कि बहुत बड़ जटिल जिनस बहुत बड़ प्रॉब्लम प्रोब्लेमेटिक जिनस फ्यूचर पर जिनस डिस्कस करूँ जमी भाव में डक्टर स्वयं सहित कहले मेदबलता बढ़िले आम जानते डायबिटीज रिस्क बढ़ुची डायबिटीज बढ़ुची तेणु तापर आम बहुत जिनस डिस्कसन हो कन्फरेन्स सहित शेष रख रखी जे आमे ऑनरेबल गवर्नर को रिक्वेस्ट करूँ आम चीफ गेस्ट जॉइन करने तो आम गवर्नर पाखु कौन कन्फर्मेसन पाइना बट स्टिल आम आशा करूँ जदि गवर्नर कनसेंट देवे डेफिनेटली सी आम चीफ गेस्ट जॉइन करेंगे आम कन्फरेन्स जॉइन करेंगे जदि आपंको आम भिडी भल लगा तेब आम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलु ना।